ये मैंने पिछले दफा यहाँ ले आया उसको वहाँ से लेकर आया। हाँ हाँ, ये वो नहीं है यार, साल हो गया इसको। वही है, मुझे याद है ये वाला। अब हमारा इम्तिहान शुरू हो गया है। अब जी ये हमारे दोस्त जो है निशानाबाजी कर रहे हैं। कितने फायर किए तुमने? तकरीबन 12 बोर लगा दिया है अभी। वाह भाई साहब। टाइम भी देर हो चुका यार। टाइम अभी देर हो गए बाकी यार, क्योंकि दोस्तों 16 प्लेटें नहीं चलेंगी उसके बाद जो है। तो अली भाई हमारे लिए एक मुर्गा लेकर आया। अली भाई कितने का लिया? 1000 रुपये का। 1000 रुपये का। आप साहब आज मुर्गा खाएगा देसी बेहतरीन मुर्गा है जंगल में। तो दोस्तों हमारा पानी का मसला जो है अभी जा रहा है। तो अभी हमें एक तरकीब सूझी है दोस्तों, तो वो क्या तरकीब है आप लोगों को बताते हैं। दोस्तों शाम का टाइम है, सूरज भी अभी गुरूब होने वाला है। दोस्तों को खुशामदीद कहते हैं ब्यूटी ऑफ हिल चैनल के ऊपर। पीछे जो आपको कमरा दिखाई दे रहा है उस कमरे में हम रिहाइश करेंगे। दोस्तों नज़दीक में आबादी बिल्कुल भी नहीं है, तो हमारे ज़मीन है पीछे आप देख सकते हैं, जहाँ पर आपको दिखाई दे रहा है। ये ज़मीन जो है जंगल के बीचों बीच में है, जहाँ से तकरीबन कोई 4-5 किलोमीटर के फासले के ऊपर हमारा गाँव है। तो अभी हम इस कमरे में रिहाइश करने वाले हैं। पीछे आप लोगों को दिखाई दे रहा है। तो अभी हमारा एक मसला जा रहा है दोस्तों। ये क्या मसला है मैं आपको दिखाऊँ। ये जो आप ये बोर से भी पानी नहीं आ रहा दोस्तों, इस वजह से कि ऊपर बादल बने हुए हैं। तकरीबन 3:30 बजे का टाइम है, तो सोलर प्लेटें सामने रखी हुई हैं। ये बादल हट जाएंगे तो ही पानी आएगा। तो हमारे पास बर्तन ये एक है, ये कैन है दोस्तों। ये जो है अभी आधा है। बहुत ही प्यारा मौसम है दोस्तों, बादल लगे हुए हैं और परिंदों की चहचहाट है, क्योंकि तकरीबन असर का टाइम हो चुका है। खूबसूरत नज़ारे हैं। हमारे दोस्त कमरे के अंदर हैं, तो उनसे भी आप लोगों को मिलवाते हैं। हम यहाँ पर पिकनिक मनाएंगे दोस्तों, तमाम चीज़ें आप लोगों के साथ शेयर करेंगे। तो अपने वीडियो के आखिर तक हमारे साथ रहना है। दोस्तों तालाब का पानी तो है हमारे पास, ये बर्तन धोने के लिए, वज़ू करने के लिए तो ठीक है, लेकिन पीने के काबिल नहीं है, क्योंकि यहाँ पर लोगों के जानवर वगैरह सब पानी पीते हैं। अब बैटरी किधर रखूँ? हाँ उतार के ले आओ। उतार के ले आए यार। मोबाइल चार्ज करेंगे, आना सही है। उसके बाद जो है ऊपर बल्ब नहीं है, बल्ब जलाएंगे इंशाल्लाह और जलाएंगे, लूडो भी खेलेंगे। अच्छा हाँ ये मुजीबुर रहमान पड़ा है हमारा। थक गए मुजीबुर रहमान? काफ़ी सारा सफ़र किया आज। ये स्टोव जलाए? नहीं स्टोव जलाने की स्टोव जलाना है हाफिज़ साहब। गर्मी है। खाना पीना हमने यहीं पर करना है। बाहर अगर बारिश हुई तो कुछ भी नहीं, कोई खाना पैर पाते हैं। अच्छा, अगर बारिश हुई तो आज बहुत सफ़र किया है। हाँ अब थक गए। 70 किलोमीटर तकरीबन लगातार सफ़र किया है। हाँ 70 किलोमीटर होगा। 70 किलोमीटर के लगभग है। बोला पहाड़ी इलाका जो है। अब साहब हम तो जा रहे हैं। जा रहे हो? किधर जा रहे हो? हम जा रहे हैं लखनऊ। थक थक गए मेरे ख्याल में। मैं भी आता हूँ, ऐसी कोई बात नहीं है। इतना थके तुम हुए थक गए हो, मसला नहीं है यार। ऐसी कोई बात नहीं है। चलो जी हम जा रहे हैं अभी लकड़ियाँ ढूंढने। तो यहाँ पर लकड़ियाँ भी बहुत हैं क्योंकि जंगल है। मोहम्मद बश्क ने 1-2 लकड़ी ढूंढ ली है। अब सब इधर नीचे बहुत हैं लकड़ियाँ यार। जो यार मौसम एंजॉय करो अल्लाह का बंदा। ऐसा खूबसूरत प्यारा मौसम बना हुआ है, ऊपर देखें बादल है, ये देखें बहुत ही बेहतरीन खूबसूरत सुहाना मौसम है हाफिज़ साहब। बहुत ही बेहतरीन मौसम है वाकई यार। जंगल है यार, बाहर निकलोगे तो पता चलेगा। यहाँ पर पहाड़ी पहाड़, हर तरफ पहाड़ी पहाड़ हैं। लकड़ी पड़े हुए हैं यार। तुम कह रहे थे यहाँ पर लकड़ी बहुत है यार। ये मैंने पिछले दफा यहाँ ले आया उसको वहाँ से लेकर आया। हाँ हाँ ये वो नहीं है यार, साल हो गया वही इसको। है, मुझे याद है ये वाला। अब इसको छोटा करना है इस तरह। तो बनाएंगे सालन। लकड़ी का सालन बना है। हाँ ठीक है, सालन बनाएंगे अभी। लकड़ी का सालन लकड़ी को इकट्ठा करके। मैं आ जाऊँ? नहीं आप काबू है। अब हमारा इम्तिहान शुरू हो गया है। ये कुआं नहीं गए आप जी। ये हमारे दोस्त जो है निशानाबाजी कर रहे हैं दोस्तों।
हाँ मारो हाफिज साहब, सामने का पता नहीं है। उस पेड़ को मारो, वो सामने जो है पेड़ के एक शाख को मारो। हाँ शाख पर मारना, ये तो अलजबरा वाला सवाल है। हाँ वाह हाफिज साहब यार, निशाना तुम्हारा बहुत सीधा है यार, वाह। और सुनाओ उसने, अब दूसरी पेड़ पर मारेंगे। अब वो अचानक लग गया यार। तो दोस्तों पीछे आप देख सकते हैं ये हमारे खेत हैं, यहाँ पर पानी था। इस साइड पर जो है हमने सूरजमुखी बोया हुआ है। आपसे हमारे पानी का मसला जा रहा है यार, अभी बोर नहीं चला। मैंने दोस्तों को दिखाया कि अभी जो है बादल है ऊपर, आप देख सकते हैं, टाइम भी देर हो चुका है, पता नहीं ऐसी कोई बात नहीं है, आ जाएगा पानी। हाँ पानी आ जाएगा, टाइम भी देर हो चुका है यार, टाइम अभी देर हो गए वाकई यार। क्योंकि दोस्तों सोलर प्लेटें नहीं चलेंगी, उसके बाद जो है जनरेटर पड़ा नहीं है। जनरेटर नहीं है इधर, हाँ पहले तो था यार, किधर गया जनरेटर? जनरेटर नहीं है हमारे पास, ना पहले तो था। नहीं जनरेटर नहीं था यहाँ पर। वो बेहतरीन सूरजमुखी लगी हुई है, ये इसका अभी फल लगने वाला है। हाँ। तकरीबन एक हफ्ते में इसका जो ना फूल निकल आएगा। फिर बहुत खूबसूरत लगेगा। मारो बिल्कुल यार, नजदीक ही से गुजर गया है हाफिज साहब, तुम्हारा निशाना नहीं लग रहा यार, यार। निशाना बिल्कुल ठीक था, अभी तुम अभी बूढ़े हो गए हो। अभी से मेरा हाथ टूट गया, अभी निशाना गलत हो गया। कितने फायर किए तुमने? तकरीबन 12 बोर लगा दिया है अभी। वाह वाह हाफिज साहब। अभी हमने 12 बोर लगा दिया है। हमारा निशाना अब सीधा हो गया है। निशाना सीधे। तो दोस्तों अली भाई हमारे लिए एक मुर्गा लेकर आया। अली भाई कितने का लिया? 1000 रुपये का। 1000 रुपये का। सही नहीं मिला? प्योर देसी मुर्गा है दोस्तों, तो इसे अभी ज़ब्ह करेंगे, उसके बाद जो है सालन बनाएंगे, उसके बाद रोटियाँ पकाएंगे। हाफिज साहब मुर्गा सही है? बेहतरीन है, वीआईपी मुर्गा। मुतमैन तो हो ना? ठीक है हाफिज साहब आज मुर्गा खाएगा देसी, बेहतरीन मुर्गा है। जंगल में। ठीक है अली भाई, अभी इसको ज़ब्ह करते हैं यार। तो दोस्तों हमारा पानी का मसला जो है अभी जा रहा है। अभी हमें एक तरकीब सूझी है दोस्तों, तो वो क्या तरकीब है आप लोगों को बताते हैं। कि पीछे आप देख सकते हैं दोस्तों अभी बिल्कुल सूरज नहीं है, तो इस लाइन में जो पानी है बचा हुआ, तो इसको अभी उठाएंगे, उसके बाद जो है ना वहाँ से पानी निकलेगा। तो ये पानी में काफ़ी है हाफिज साहब? हाँ बहुत ही है, बहुत है, काफ़ी सारा लाइन है। थोड़ा सा पानी और भी बचा हुआ है हमारे पास। बोर आप देख सकते हैं दोस्तों। हाफिज साहब ये सूरज जितना भी हो ना, अभी टाइम जो है ढल चुका है इसका। अच्छा हाँ ये पानी नहीं देगा अभी। बेरे दोस्तों जब पानी की ज़रूरत होती है तो कितना कीमती चीज़ है, उस टाइम एहसास होता है हमें। ऐसे नहीं मुजीबुर रहमान? बेरे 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 कुड़कनी जीबू कुड़कनी आमेर भामेर कुड़कनी जीबू कुड़कनी आगा लड़ाई नहीं करे। बस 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 मुझे आपसे नहीं यार, आगा लड़ाई मठेगा मठा मठेगा मठा मठेगा तेरे थी मठेगा ये रिया बड़ा आप नहीं आधा कहना कितने पुस्तका से दरे पुस्ता से चलो बता जे कुड़ेगा दाएं कुड़ेगा बच्चे थे वो मुझे आके दाई दा फर्स्ट नहीं चिक फॉलो करे थे बस मेश में बस ये है नहीं मतलब ठीक है दया फर्स्ट नहीं। तुम्हारा थोड़ा सा मसला तो हल हो चुका है, ऐसे नहीं लेकिन मेरे ख्याल में पानी अभी भी पानी जो है ये थोड़ा है, तो गुजारा हो जाएगा मेरे ख्याल में। ऐसे नहीं मुजीबुर रहमान? कहने आस्ते खमना ज़रा बीरो ज़रा भी रो अरे गए मर गया गुजरा अभी गुजारा भी खमेगा को भी अंदर लेकर जाएंगे। आसा द्रा रोक लो हाफिज साहब इनको अभी अंदर लेकर जाएंगे। अगर बारिश हुई यार तो फिर ये अंदर लेकर जाएं। नहीं होता यार, मुझे बारिश का चलो अभी तो यहीं पर रखते हैं। ठीक है ये जी बाहर का चूल्हा दोस्तों, इस तरह पड़े हैं। अगर बारिश हो गई तो हमारे पास अंदर भी स्टोव लगा हुआ है दोस्तों।
ये सब धाने थोड़े मैंने काट लिए हैं दोस्तों, तो इनकी चटनी बनाएंगे। ये दोस्तों शाम का टाइम है, सूरज भी अभी गुरूब होने वाला है। आप पीछे देख सकते हैं। भांगा का खात्मा कर दिया है अभी हमने। अच्छा, अभी सालन बनाएंगे। अभी इसका सालन बना। रेडी हो गया जी हमारा सालन। यहाँ पर चटनी है, इसमें रोटी है। तो दोस्तों अभी हम खाना खाते हैं। रात का टाइम है, तकरीबन 9 बजने वाले हैं। तो हमारी चीज़ें रेडी हो चुकी हैं। उसके बाद चाय पियेंगे। अली चाय पी रहा है कुछ। अली चाय पी रहा है, ठीक है। सैफू पानी पी रहा है। आप तो कब अभी